इस वीडियो में एक रैम है जो ये अंगड़ाई ले रहा है। अपनी जो कमर है वो नीचे बिठा रहा है और जो पिछली लेग्स हैं वो बिठा रहा है जैसे इसके कोई प्रॉब्लम हो। इस केस में इसकी शिकायत ये है कि इसमें ये यूरिन नहीं कर रहा और मोशन पास नहीं कर रहा। इसका इलाज ये है कि जानवर को इसकी मेजेंट्री में प्रॉब्लम है और उसके लिए हम इसकी डिवॉर्मिंग करेंगे और इसके लिए जो निमाटोसाइड इंजेक्शन है वो लगाएँगे, तो ये ठीक हो